ओके सर। अरे टमाटर लाएंगे भैया, टमाटर आपको रख लेते हैं पड़ा दो। ये सुबह एक ने बनाई थी इंस्टाग्राम। पोस्टर लगा है भूपेंद्र। मैंने रोस्टर लगाओ। तेरा साइड एक मिनट। तेरे साइड से जी एक बर्गर डालना, बर्गर डाल दे भैया एक। हाँ चालू कर दे भैया। ग्रिल करना भैया, बना लो भूपेंद्र सर। चालीस कितना भैया बर्गर टूटो से टाइम में मिल जाएगी। पैक करना, पैक पैक कर, नहीं खाओगे चावल चावल का नाम